दुनिया के कुछ ऐसे जानवर जो इस धरती से विलुप्त हो गए पर उनकी आवाज आज भी जिंदा है, और लास्ट वाले की आवाज तो सबसे डरावना है। नंबर 1, टीरेक्स। 6 से 7 करोड़ साल पहले पाए जाने वाले टीरेक्स को डायनासोर की दुनिया और इस धरती का राजा माना जाता था। इनका वजन 2 हाथियों से भी ज्यादा हुआ करता था। यह रही इनकी आवाज। नंबर 2, डायर उल्फ। ये अपने नाम की तरह ही काफी भयानक हुआ करते थे। उस समय इन भेड़ियों का शिकार करना किसी भी जानवर की बस की बात नहीं थी। यह रही इनकी आवाज। नंबर 3 को देखने से पहले यदि आप भी मानते हैं कि आपके पापा एक रियल हीरो हैं, तो वीडियो को एक लाइक और कमेंट में यह इमोजी जरूर भेज देना। नंबर 3, वूली मेमथ। वूली मेमथ आज के हाथियों के मुकाबले काफी ज्यादा बड़े और खूंखार हुआ करते थे। ये उस समय के सबसे बड़े और खतरनाक जानवरों में से एक माने जाते हैं। यह रही इनकी आवाज।